हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल होम रेमेडीज़। आज मैं आपको खांसी के लक्षण और उसके उपचार के बारे में बताऊंगी। खांसी कई कारणों से हो सकती है। असल में यह स्वतंत्र रोग ना होकर कई रोगों के लक्षणों में से एक है। छाती में जकड़न, हल्का हल्का बुखार, सिर दर्द और खांसना इसके सामान्य लक्षण हैं। खांसते खांसते रोगी परेशान हो जाता है। कभी कभी खांसने पर थूक में कफ या हल्का खून भी आ जाता है। चेहरे पर तनाव तथा अनिद्रा आदि लक्षण प्रकट होते हैं। अब मैं आपको खांसी के उपचारों के बारे में बताऊंगी। इनमें से आप किसी भी उपचार का इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले आंवले के चूर्ण को दूध में पका लें, फिर इसमें थोड़ा सा शुद्ध देसी घी मिला लें। 1 चम्मच सुबह शाम लें। दूसरा उपाय, 10 ग्राम ईसब घोल की भूसी बार बार चबा कर खाने से खांसी में लाभ होता है। अदरक का रस 1 तोला और शहद 1 तोला गर्म करके दिन में 2 बार 1 सप्ताह तक सेवन करने से हर प्रकार की खांसी में लाभ होता है। 1 तोला यानी 1 भाग। तुलसी के रस में शहद मिलाकर चाटने से हर प्रकार की खांसी चमत्कारी ढंग से ठीक हो जाती है। रोज़ रात को हल्दी के दूध का सेवन करने से भी खांसी दूर हो जाती है। खांसी से सावधानी एवं बचाव, अधिक घूमने फिरने से बचें। भोजन सादा तथा पानी उबाल कर पिएं। अधिक गर्म या अधिक ठंडे पदार्थों के सेवन से बचें। तो फ्रेंड्स, अगर आप इन उपचारों का इस्तेमाल करेंगे तो मुझे यकीन है कि आपकी खांसी दूर हो जाएगी। और अगर आपको मेरी टिप्स पसंद आई हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक दें और इसे शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि वो भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें।